तो हाँ जी, गाड़ी ले ली, ब्रांड न्यू, 4 दिन पुरानी, कुछ नहीं हुआ। आओ आपको दिखाता हूँ। बना दिया ना बर्ड्स ने आपकी गाड़ी को वॉशरूम, तो इससे बढ़िया ग्राफिन कोटिंग करा लो डिटेलिंग शीट से, ताकि आपकी जो बर्ड रोपिंग है वो भी स्लिप करके भाग जाए। तो ऐसी छोटी छोटी चीजें जो आपकी ब्रांड न्यू गाड़ी पे आप लाइटली लेते हो, बट ये आपके पेंट को बहुत करती है डैमेज। तो प्लीज विजिट करिए डिटेलिंग शीट, हम आपको मिलेंगे, हम आपको अच्छी गाइडेंस देंगे। ग्राफिन कोटिंग कराओ, उसके बाद गाड़ी बोलेगी टच करके दिखा। थैंक यू।